लामटा रेलवे ट्रैक पे जो जानवर रेलवे से दुर्घटना करते हुए हमारे हैं उसके बारे में कुछ जानकारी। हाँ, ऐसी जानकारी प्राप्त हुई कि सुबह हमको कि रात में मालगाड़ी लामटा से रवाना होकर बालाघाट की तरफ जा रही थी। उसमें 7-8 जानवर, 7 गाय हैं और एक बछड़ा है, वो दुर्घटनाग्रस्त हो गए और उन शायद वो ख़त्म भी हो गए। तो जानकारी मिलने पर आके अभी तहसीलदार साहब और सब पंचायत के हम लोग सब आदमी आके देखे उनको। तभी आदमी बुलाए हैं लोगों से उनसे, क्योंकि वहाँ कोई और रास्ता नहीं है। उनको ले जाके और गड्ढा करके उनको दफना के और उनको व्यवस्थित कर देंगे। हम लोग पंचायत से पूरी कोशिश करके उनको क्रियाक्रम कर देंगे। लावारिस गाय है या किसी ये लावारिस है कि है तो पालतू ही है। जब तो लावारिस तो कैसी होगी, तो पालतू है, पालते हैं। पर लोगों क्या, हम लोग पहले पंचायत की तरफ से 3-4 बार मुनादी की, भाई सब अपने जानवर बांध के रखो। फिर पुलिस विभाग द्वारा भी 1-2 बार मुनादी की गई, लोगों को मालूम नहीं पड़ा। 1-2 बार हमने उसका गौशाला भेजे भी थे डोंगरिया, फिर भी लोग नहीं सुधरते। क्या करोगे, तो वो समझो है पालतू पर आवारा घूमने छोड़ देते हैं वो लोग। अब उससे ये दुर्घटना हो गई है। कई बार वैसे रेलवे विभाग को भी अवगत कराई गई, भाई बाजू में थोड़ी सी जाली लगा दी जाए तो कम से कम ये जानवर ऊपर नहीं चढ़ेंगे। ऐसा रेलवे विभाग से भी हम आवेदन कर विनती करते हैं कि वो इस पर ध्यान देके और